بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحت النار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز ناظرين آخرت پر ایمان سے متعلق جنت اور جہنم کا جو ذکر ہو رہا تھا پچھلی مجلس میں مقدمے کے طور پر جنت اور جہنم سے متعلق ہمارا آپ کا جو عقیدہ ہونا چاہیے اس کا ذکر ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا آپ آج کی مجلس اور اس کے بعد کی مجلسیں جنت اور جہنم کی تعریف جنت اور جہنم کی صفات جنت اور جہنم میں لے جانے والے اعمال ان کا ذکر قدر تفصیل سے ہوگا تفصیل اس معنی میں کہ ہمارے اور آپ کے مزاج اور سننے کے لحاظ سے ورنہ جو تفصیل جنت اور جہنم کی قرآن مجید اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کے اندر ہے وہ تفصیل کسی 2, 4, 6, 8, 10 مجلسوں کے اندر نہیں رکھی جا سکتی تو میں سب سے پہلے آپ کے سامنے جنت کا ذکر کرتا ہوں جنت کی تعریف کیا ہے جنت کی صفات کیا ہیں جنت کے وارث کون سے لوگ ہوں گے جنت میں داخلہ کن کن امور کی بنیاد پر ملے گا یہ چیزیں ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں وجہ رکھنے کی یہ ہے کہ آج اس مادیت کے دور میں جبکہ مادہ ہی انسان کی ساری کوششوں کا مرکز بنا ہوا ہے آج اس مادے کے دور میں ہمارا اور آپ کا ایمان جنت اور جہنم کے اوپر سے بڑا کمزور ہو گیا ہے آج ہم رسمی طور پر تو نام لیتے ہیں کہ ہمارا ایمان جنت کے اوپر ہے لیکن وہ ایمان جو انسان کو عمل پر مجبور کرے وہ ایمان جو انسان کو جنت حاصل کرنے پر مجبور کرے وہ ایمان جو انسان کے دل کے اندر وہ تڑپ ہو کہ وہ جنت تک پہنچ جائے اس ایمان سے ہمارا اور آپ کا دماغ یا ہمارا اور آپ کا دل خالی ہے اس لیے تفصیل کے ساتھ کچھ باتیں جنت سے متعلق اور جہنم سے متعلق آپ کے سامنے رکھی جائیں گی سب سے پہلے میں جنت کا ذکر اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ جنت کا حصول ہماری اور آپ کی ہر ایک کی تمنا ہے حالانکہ اگر آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے جہنم کا ذکر پہلے کیا ہے عموماً ہر جگہ پر نہیں لیکن عموماً قرآن مجید کی آیات اور سورتوں کو آپ دیکھیں جہنم کا ذکر پہلے ہوتا ہے اور جنت کا ذکر بعد میں ہوتا ہے لیکن میں حسن فعل کے طور پر اچھی خواہشات اور جذبات جیسے پیدا ہوں اس بنیاد پر میں جنت کا ذکر آپ لوگوں کے سامنے پہلے رکھنا چاہوں گا سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جنت کہتے کس کو ہیں دیکھیے جنت اصل میں عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہوتا ہے باغ کے اصل میں جنت جنت بنا ہے جنت کے معنی ہوتا ہے ڈھانپ لینے کے زمین کو ڈھانپ لینے کے تو چونکہ باغ جو ہوا کرتا ہے درختوں کے ذریعے سبزہ زار کے ذریعے زمین کو ڈھانپ لیتا ہے اس لیے خصوصاً اس باغ کو جو بہت ہی گھنا ہو جس کی زمین دکھائی نہ دیتی ہو ایسی باغ کو جنت کہا جاتا ہے شریعت کی اصطلاح میں جنت
मोमिन का वो मकाम है जो उसे नेक अमल करने के इवद अल्लाह तबारक व ताला आखिरत में अदा फरमाएगा। इसी तरीके से एक बात और हमें आपको सबसे पहले ध्यान में रखना चाहिए कि जन्नत एक ऐसी चीज है कि जिसके बारे में हमने सुना ज़रूर है, हमें यकीन ज़रूर है, लेकिन जन्नत की हकीकत किसी को मालूम नहीं है। सिर्फ नाम हमने सुना, चीज़ें हमने देखी कि जन्नत में ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये मिलेगा, ये मिलेगा, ये नाम हमने देखा है। जैसा कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु ताला अन्हुमा का कौल है कि दुनिया की जितनी चीज़ों का जिक्र किया गया है कि वो जन्नत में मिलने वाली है, दुनिया में उससे मुशाबहत सिर्फ नाम से है, बस हकीकत में दोनों में कोई मुशाबहत नहीं है। तो जन्नत की हकीकत किसी को मालूम नहीं है, जैसा कि खुद अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन जज़ाअम बिमा कानू यअमलून। सूरह अलिफ लाम मीम सजदा के अंदर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, फला तअलमु नफ्सुम, कोई भी नफ्स, कोई भी इंसान, कोई भी जान, कोई भी रूह, ला तालम, नहीं जानती है क्या, मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रते आयुन, उनके आंखों की ठंडक के लिए अल्लाह ताला ने उनके लिए क्या तैयार कर रखा है, किसके, उनके आमाल के इवद। चुनांचे एक हदीस जो सही बुखारी और सही मुस्लिम में हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر। इस अजीब ताबीर के ऊपर आप गौर करें कि अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है, أعددت لعبادي الصالحين, हमने अपने सालिह और नेक बंदों के लिए तैयार करके रखा है। क्या तैयार कर रखा है, जन्नत और जन्नत की नेमतें। वो कैसी हैं, माला आयनुन रात, जिसे किसी की आंखों ने देखा नहीं है। जन्नत में रेशम मिलेगा, लेकिन वो रेशम नहीं है जिसे इस दुनिया के आंखों ने देखा है। जन्नत में बड़े ही खूबसूरत छोटे मोटे मुन्ने और बच्चे मिलेंगे, लेकिन वो बच्चे ऐसे नहीं होंगे जो इस दुनिया में हमें खूबसूरत से खूबसूरत बच्चे दिखाई देते हैं। उनकी खूबसूरती, उनका जमाल एक अजीब किस्म का होगा। तो माला आयनुन रात वला उदुनुन समियत, ना किसी कान ने सुना है। इस दुनिया में बादशाहों, नवाबों, मालदारों के ठाट के बारे में हमने बहुत कुछ सुना होगा, हमने बहुत कुछ पढ़ा होगा, लेकिन जन्नत के अंदर जो चीजें हैं वो इस नामों से बहुत परे, उनकी सिफात से बहुत ऊपर हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है, अअदत लिइबादी अस्सालिहीन, हमने अपने नेक बंदों के लिए जन्नत में वो कुछ तैयार कर रखा है, माला ऐनुन रात, जिसे ना किसी आंख ने देखा है, वला उज़ुनुन समियत, ना किसी कान ने सुना है, और यही नहीं, वला खतर अला कल्ब बशर, किसी इंसान के दिल के अंदर उन चीजों का ख्याल भी नहीं, यानी उनकी कैफियत क्या है, उनका हुस्न क्या है, उनका जमाल क्या है, उनकी लज्जत क्या है, वो किसी इंसान के तसव्वुर में भी वो चीज आई नहीं होगी। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि जन्नत की हकीकत किसी को मालूम नहीं है। तीसरी बात जन्नत की सिफत से मुताल्लिक ये देखिए कि इस दुनिया के अंदर जो चीज भी है उसके अंदर आप देखेंगे तगय्युर वाके होता है। दुनिया की कोई चीज एक हालत पर नहीं रहती है, इंसान एक हालत पर नहीं रहता, दुनिया की कोई नेमत एक हालत पर नहीं रहती, लेकिन जन्नत का जो मामला है वहां पर तगय्युर और तबद्दुल नहीं है, वो एक हाल पर बाकी है, उसके अंदर किसी भी किस्म का हेर फेर नहीं। इस माना में कि मिसाल के तौर पर जन्नत के अंदर कोई फल मिल जाए इंसान को, तो वो
पहले तो लजीज था, जैसे आज यहाँ पर लेकर के आप आम का फल खाने लगे, आम के बाद फल मीठे होते हैं, बाद खट्टे होते हैं, एक ही दरख्त से आप फल तोड़ करके लेकर के आए, बाद की लज्जत ज्यादा होती है और बाद की लज्जत कम हुआ करती है, लेकिन जन्नत के अंदर ऐसा नहीं है। जन्नत हर किस्म के तगैयुर और तबद्दुल से पाक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सही मुस्लिम शरीफ के अंदर हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन यदखुलुल जन्नत यनअम ला यबअस, जो शख्स जन्नत में दाखिल होगा उसे नेमतें ही नेमतें मिलेगी, वो कभी बूस परेशानी का शिकार नहीं होगा। ला तबला सियाबू वला यफना शबाबू, ना जो कपड़े वहां पर पहनने के हैं वो कभी पुराने होंगे, ना गंदे होंगे और ना लोगों की जवानी वहां पर खत्म होगी। एक और हदीस जो सही मुस्लिम ने हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला जब जन्नतियों को जन्नत में दाखिल कर देगा, जब लोग अपनी अपनी जगह और अपना अपना मकाम ले लेंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से निदा देने वाला निदा देगा, इन्न लकुम अंतसिहू फला तस्कमू अबदा। अब देखो अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हें ये नेमत मिल रही है कि तुम हमेशा सेहतमंद रहोगे, तुम्हें बीमारी लाहिक नहीं होगी। वह अन्न रकुम अंतहयू फला तमूतू अबदा, और तुम्हें अल्लाह ताला की ये नेमत भी मिल रही है, तुम जिंदा रहोगे, तुम्हारे ऊपर कभी मौत तारी नहीं होगी। वह अन्न रकुम अंत शुब्बू फला तहरमु अबदा, और ये है कि तुम हमेशा हमेशा जवान रहोगे, कभी तुम्हारे ऊपर अब बुढ़ापा तारी नहीं होगा, जवानी तुम्हारी खत्म नहीं होगी, और ये है कि अब तुम हमेशा नेमत में रहोगे और कभी भी तुम्हारे ऊपर परेशानी तारी नहीं होगी। तो कहने का मतलब यह है कि उस जन्नत की एक खूबी यह है कि वहां पर और वहां रहने वालों पर किसी भी किस्म का तगैयुर और तबद्दुल अच्छाई से कमी की तरफ वाके नहीं होगा। इसी तरीके से एक बात और जन्नत पर ईमान के सिलसिले में हमें और आपको ध्यान में रहना चाहिए कि जन्नत जब इतनी अजीम चीज है तो जन्नत किसी के अमल का बदला नहीं है। अमल जन्नत में ले जाने का एक सबब है, नमाज जन्नत में ले जाने का एक सबब है, रोजा जन्नत में ले जाने का एक सबब है, लेकिन ये नमाज और रोजा और दुनिया का कोई अमल अल्लाह तबारक व तआला की जन्नत का बदला नहीं है। अल्लाह ताला की जन्नत बड़ी अजीम चीज है, तभी तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जैसा कि सही बुखारी और सही मुस्लिम में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है, वो बयान फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सद्दू वकारिबू, सद्दू वकारिबू, ऐ लोगो देखो इस्तिकामत का रास्ता इख्तियार करो, यानी जो अमल अल्लाह ताला तुमसे चाहता है, जिस अमल का मुतालबा करता है, उस अमल के ऊपर तुम साबित कदम रहो। अगर तुम साबित कदम नहीं रह सकते तो वकारेबू, इसलिए कि साबित कदम रहना यह बड़ा मुश्किल मरहला है, अगर साबित कदम नहीं रह सकते तो वकारेबू, उसके करीब रहने की कोशिश करो। अगर मुकम्मल तौर पर तुम साबित कदम नहीं रह सकते तो हत्तल इम्कान जितना तुमसे हो सकता है उतने कोशिश करो, और याद रखो वअलमु अन्नहु लन यदखुल अहदुकुम अहदकुम अमलुहु अलजन्ना, तुम में से किसी शख्स को उसका अमल जन्नत में दाखिल नहीं कर सकता। और वह अन्न अहब्बल आमाल इलल्लाही अदवमुहु वइन कल्ला, और याद रखो अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक सबसे बेहतर अमल वो है जिसके ऊपर अमल करने वाला मुदावमत और हमेशगी इख्तियार करे, खाह वो अमल थोड़ा ही क्यों ना हो। हत्ता कि ये इस कदर है कि अगर कोई बड़े से बड़ा नबी हो, बड़े से बड़ा वली हो, तो उसका भी अमल अल्लाह ताला की जन्नत इस कदर अजीम है कि उसका बदल नहीं बन सकता। चुनांचे एक हदीस
जो सही बुखारी और सही मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लयुंजिया अहदम मिनकुम अमलुहु, तुम में से किसी भी शख्स को उसका अमल अल्लाह तबारक व ताला की पकड़ से छोड़ा नहीं सकता, अल्लाह ताला के गजब से निजात नहीं दे सकता। सहाबा ने कहा, वला अंत या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल आपका अमल भी? तो आपने फरमाया, वला अना इल्ला अन यतगम्मदनी अल्लाह बिरहमतिही, हत्ता कि मैं भी नहीं, इल्ला ये कि अल्लाह तबारक व ताला अपनी रहमत से हमारे ऊपर अपना साया कर ले। इस हदीस के बयान करने का जो मेरा मकसद है साथियों, कि हम में से कोई शख्स जितना भी अच्छा अमल कर रहा हो, जितना भी नेक अमल कर रहा हो, बड़ा सदका करता है, बड़ी नमाजें पढ़ता है, लेकिन अपने अमल के ऊपर उसे घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि बंदे का जो अमल है वो अमल नेक अमल है, वो जन्नत में जाने का सबब है, वो जन्नत की कीमत नहीं है। जैसा कि अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया, वतिलकल जन्नतुल्लती ऊरिस्तुमुहा बिमा कुंतुम तअमलून, ये जन्नत हम तुम्हें इसका वारिस बना रहे हैं इस सबब से, इस बदले नहीं, इस सबब से कि तुम लोग नेक अमल करते रहे हो। इसी तरह अल्लाह ताला फरमाता है, फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन जज़ाअन बिमा कानू यअमलून, कोई भी नफ्स ये नहीं जानता कि अल्लाह ताला उसकी आंखों की ठंडक के लिए क्या नियमतें और क्या अपनी रहमतें तैयार कर रखी है, क्यों? जज़ाअन, इस सबब से, इस चीज के एवज में कि अल्लाह तबारक व ताला के लिए वो लोग नेक अमल करते रहे हैं। उसके बाद हम आप आते हैं कि जन्नत का दाखिला हमें और आपको या अल्लाह तबारक व ताला के नेक बंदों को कैसे मिलने वाला है। इस सिलसिले में हम आपसे ये गुजारिश करेंगे कि पिछले जो पार्ट्स गुजर चुके हैं उसमें आप अंदाज़ा लगाएंगे, तो हमने वहाँ पर ये बात की थी कि अल्लाह तबारक व ताला जब लोगों के हिसाब से अल्लाह तबारक तआला उन्हें फारिग कर देगा, अल्लाह तबारक व ताला फैसला कर देगा कि जन्नती कौन है और जहन्नमी कौन है, जहन्नमी जो हैं वो जहन्नम में दाखिल हो जाएंगे, अलबत्ता जन्नती जो लोग रहेंगे उनके ऊपर एक तारीकी छा जाएगी, फिर उसके बाद उस तारीकी में हर इंसान को उसके नेक अमल के एवज में अल्लाह ताला नूर अता करेगा, उस नूर की रोशनी में, उस रोशनी के अंदर वो लोग चल करके पुल सिरात को पार करके जन्नत में जाना चाहेंगे। ऐसे वक्त में अल्लाह तबारक व ताला एक मैदान में सारे लोगों को जमा किए रहेगा, उस मैदान में लोग जमा होंगे लेकिन जन्नत का रास्ता किसी को नहीं मिल रहा होगा, या जन्नत का रास्ता तो मिल रहा होगा लेकिन जन्नत का दरवाजा बंद होगा। ऐसे वक्त में लोग फिर परेशान होंगे, और वो लोग जो जन्नती हैं वो लोग परेशान होंगे, और अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर किसी सिफारिश करने वाले की उन्हें तलाश होगी, तो लोग फिर वही पहला मरहला जो हश्र के मैदान में सबसे पहली बार पेश आया था कि लोग आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम के पास भेजेंगे, हज़रत इब्राहिम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजेंगे, हज़रत मूसा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास भेजेंगे, हज़रत ईसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजेंगे, तो इस वक्त भी लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और अर्ज करेंगे कि अब हश्र के मैदान में जो हमें मशक्क़त और परेशानी लाहिक हुई है, अब हमें इससे तो निजात मिल गई लेकिन जन्नत का दरवाज़ा नहीं खोला जा रहा है, आप अल्लाह तबारक व ताला से दरख्वास्त कीजिए कि वो जन्नत का दरवाज़ा खोल दे। लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम माजरत करेंगे, बल्कि बाद रवायात से, जैसा कि मुस्लिम अहमद की रवायात है, पता चलता है कि उस वक्त हजरत आदम, हजरत इब्राहिम, हजरत नूह, हजरत मूसा, हजरत ईसा, ये लोग सारे के सारे मिल करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आएंगे और अर्ज करेंगे कि अल्लाह तबारक व ताला से सिफारिश कीजिए कि अल्लाह तबारक व ताला जन्नत का दरवाज़ा खोल दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जाएंगे और जब जन्नत का दरवाज़ा खटखटाएंगे
तो अल्लाह तबारक व ताला जिस फरिश्ते को जन्नत की निगरानी के लिए मुतय्यन फरमाया है, वो फरिश्ता कहेगा कि आप कौन हैं। उस फरिश्ते के सवाल पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देंगे कि मैं मुहम्मद हूँ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। तो वो फरिश्ता कहेगा कि अल्लाह तबारक व ताला ने हमें यही हुक्म दिया है कि आपके अलावा किसी और के लिए सबसे पहले मैं जन्नत का दरवाज़ा ना खोलूं। अल्लाह तबारक व ताला ने इसी तरफ इशारा फरमाया है, वसीकल लदीन तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा हत्ता इदा जाऊहा वफुतिहत अबवाबुहा। वसीकल लदीन तक़ौ रब्बहुम, वो लोग जो अल्लाह तबारक व ताला से डरते रहे हैं, वसीका वो लोग जन्नत की तरफ ले जाए जाएंगे। हत्ता इदा जाऊहा, जब वहां पर पहुंच जाएंगे, जन्नत के करीब पहुंच जाएंगे, तो वफुतिहत अबवाबुहा, यहां पर अल्लाह तबारक व ताला ने वाव को का जिक्र किया है, गोया ये वाव क्या है, वहां पर शफाअत पेश आएगी, वहां पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत करेंगे। जैसा कि हजरत अबू हुरैरा की रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला लोगों को उस मैदान में जमा करेगा, तमाम मोमिन खड़े होंगे और जन्नत उसके करीब की जाएगी, और तमाम अंबिया के पास जाने के बाद जब लोग आजिद आ जाएंगे तो मेरे पास आएंगे, और मैं वहां पर पहुंच करके जब जन्नत का दरवाजा खुलवाऊंगा तो लोग जन्नत में दाखिल होंगे। जन्नत में दाखिले की कैफियत कैसी होगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे इस तरीके से इरशाद फरमाया कि जब जन्नत का दरवाजा खुलेगा और आठों दरवाजे खोल दिए जाएंगे, तो हर शख्स को जन्नत में क्या मकाम मिलने वाला है, हर शख्स को जन्नत में क्या जगह मिलने वाली है, अपनी जगह का लोगों को इल्म ऐसा होगा जैसा कि इस दुनिया में अपने घर का इल्म होता है, बल्कि अपने घर का इल्म उतना नहीं होगा जितना इल्म उन्हें जन्नत में अपनी जगह को होगा। ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से इल्हाम होगा कि हर शख्स जन्नत में अपनी जगह को पहचानता होगा। सच फरमाया अल्लाह तबारक व ताला ने, इन्नल्लज़ीन आमनू व अमिलुस्सालिहाती यहदीहिम रब्बुहुम बेईमानिहिम तजरी मिन तहतिहिमुल अनहार। इन्नल्लज़ीन आमनू, जो लोग ईमान ले आए और नेक अमल किया, यहदीहिम रब्बुहुम बेईमानिहिम, उनका रब उनके ईमान के एवज हिदायत देगा, ले करके चलेगा, अल्लाह ईमान के एवज रहनुमाई फरमाएगा किस तरफ, जन्नतों की तरफ। तजरी मिन तहतिहा अनहार फी जन्नातिन नईम, ऐसी जन्नतों की तरफ जिनकी नेमतें हमेशा रहेंगी। दावाहुम फीहा सुबहानकल्लाहुम्मा व तहियतुहुम फीहा सलाम, उनका दावा, उनकी आवाज़, उनकी पुकार वहाँ पर क्या होगी, सुबहानकल्लाहुम्मा व तहियतुहुम फीहा सलाम, और हर एक दूसरे से वहाँ पर अस्सलामु अलैकुम कह करके एक दूसरे से सलाम करेंगे। वाखिर दावाहुम अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और उनकी आखिरी जो आवाज़ होगी वो ये होगी कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो कहने का मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों को जन्नत के करीब जब ले आएगा तो वहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत होगी, और शफाअत से हर शख्स अपने मकाम को उस तरीके से पहचानेगा जैसा कि दुनिया में नहीं पहचानता है। अब जन्नत में लोग गोया की जा रहे हैं, आगे मरहला आएगा कि जन्नत में लोगों को कैसा मकाम मिल रहा है, किस तरीके से दाखिला होगा, लेकिन उससे पहले हम आपके सामने ये जन्नत जो अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के लिए तैयार कर रखी है उसकी सिफात का कदर तफसील के साथ हम जिक्र करेंगे कि उसके कमरे कैसे होंगे, उसकी बनावट कैसी होगी, उसकी नेमतें कैसी होंगी, उनमें मर्दों की क्या कैफियत होगी, लेकिन ये अगली मजलिस का हिस्सा है जो आपके सामने अगली मजलिस में तफसील से रखी जाएगी। तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।